हेलो बच्चों। बच्चों आज का हमारा गेम है सुनो सुनो अब ये बताओ। क्या नाम है बेटा? हाँ, तो देखिए मैम क्लैपिंग करेंगी और हम लोग फिर से पासिंग द पार्सल खेलेंगे और आपको जल्दी जल्दी बॉल को पास करना होगा और जिसकी भी चांस आएगी ना उसको बताना होगा कि हम किसकी आवाज़ के बारे में बात कर रहे हैं। रेडी स्टार्ट। सुनो सुनो अब ये बताओ। सुनो सुनो अब ये बताओ। स्टॉप। टर टर कौन करता है? तालिब कौन कर? बोलिए। मेंढक। वेरी गुड। टर टर कौन करता है? मेंढक। टर टर कौन करता है? मेंढक करता है। स्टार्ट। सुनो सुनो अब ये बताओ। सुनो सुनो अब ये बताओ। स्टॉप। ची ची कौन करता है? कौन करती है बेटा? चिड़िया। चीची करती है चिड़िया। चीची करती है चिड़िया। स्टार्ट। सुनो सुनो अब ये बताओ। सुनो सुनो अब ये बताओ। स्टॉप। चर चर कौन करता है? चर चर कौन करता है? बताइए। कुर्सी। चर चर कौन करता है? कुर्सी करती है। स्टार्ट। सुनो सुनो अब ये बताओ। सुनो सुनो अब ये बताओ। स्टॉप। टकबक कौन करता है? कौन करता है? घोड़ा करता है। वेरी गुड। टकबक कौन करता है? घोड़ा करता है। स्टार्ट। सुनो सुनो अब ये बताओ। सुनो सुनो अब ये बताओ। खटपट कौन करता है? बताइए। खटपट नहीं। खटिया। खटपट क्या करती है? खटिया। स्टार्ट करिए फिर से। सुनो सुनो अब ये बताओ। सुनो सुनो अब ये बताओ। स्टॉप। कुकड़ू कौन करता है? मुर्गा करता है। वेरी गुड।